अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम टू माय चैनल नॉलेज क्लॉक। आज की वीडियो में मैं एक इम्पॉर्टेंट पार्ट के बारे में बात करने वाली हूँ जो हमारे लिए इतने इम्पॉर्टेंट फंक्शंस प्ले करता है जिसके बारे में शायद ही लोगों को पता हो। हमारे माउथ के आगे सॉफ्ट पैलेट के पास एक मसल का पीस लटक रहा होता है जिसे हम यूव्यूला कहते हैं। इसका साइंटिफिक नेम पैलेटाइन यूव्यूला है। हमारा यूव्यूला ऊपर से सॉफ्ट पैलेट के साथ अटैच होता है और नीचे से फ्री होता है और इसकी शेप ऐसी है जैसे हमारे सॉफ्ट पैलेट में से एक ब्लड ड्रॉप हो रहा हो। हमारा यूव्यूला कनेक्टिव टिश्यू और मसल फाइबर से मिलके बना है और इसके पास ढेर सारे सलाइवरी ग्लैंड्स मौजूद हैं जो बहुत सारा सलाइवा प्रोड्यूस करते हैं। हमारा यूव्यूला 3 अहम फंक्शंस परफॉर्म करता है। फर्स्ट फंक्शन ये है कि जब हम अपना फूड खाते हैं तो हमारा यूव्यूला जो नीचे से फ्री है और फ्रीली मूव कर सकता है तो वो मूव करके हमारी नेजल कैविटी को ब्लॉक कर देता है जिसकी वजह से हमारा फूड नेजल कैविटी तक नहीं जाता और बआसानी हम अपना फूड स्वेलो करके एसोफेगस तक ले जाते हैं। दूसरा इम्पॉर्टेंट फंक्शन ये है कि हमारे यूव्यूला के पास बहुत सारे सिलाइवरी ग्लैंड्स हैं जो बहुत सारा सलाइवा प्रोड्यूस करते हैं। हमारा यूव्यूला जो नीचे से फ्री है मूव करके हमारे सलाइवा को पूरे माउथ तक स्प्रेड कर देता है जो हमारे माउथ को मॉइस्ट और लुब्रिकेंट रखता है। तीसरा इम्पॉर्टेंट फंक्शन ये है कि हमारा यूव्यूला बहुत सारे वर्ड्स को बोलने में हमारी मदद करता है। वो वर्ड्स जो डिफरेंट लैंग्वेजेस में इस्तेमाल होते हैं जैसे कि स्पेनिश, हिब्रू। तो हमारे पास मौजूद ये छोटा सा मसल भी कितना इम्पॉर्टेंट है हमारे लिए इतने इम्पॉर्टेंट फंक्शंस प्ले करता है। लेकिन एक छोटा सा मसला होता है हमारे यूव्यूला के साथ और ये मसला उन लोगों के साथ होता है जिनका यूव्यूला थोड़ा सा बड़ा होता है और ये मसला स्नोरिंग का होता है यानी कि खर्राटों का होता है। जिनका यूव्यूला थोड़ा सा बड़ा होता है वो लोग सोते हुए खर्राटे लेते हैं। तो उम्मीद है कि आज की वीडियो पसंद आई होगी। अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब कीजिए और लाइक शेयर भी कीजिए। मुझे इजाज़त दीजिए, मैं फिर हाजिर होंगी एक नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।